अद्भुत झील की कहानी। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक सुंदर झील थी जिसे लोग चमत्कारी झील कहते थे। ये झील बहुत ही खास थी क्योंकि इसमें नहाने से लोगों की समस्याएं दूर हो जाती थीं। गांव के लोग रोज सुबह सुबह झील के किनारे पर जाकर नहाते और अपनी दुआएं मांगते। एक दिन गांव में एक गरीब लड़का अमर आया। वह झील के बारे में सुन चुका था और अपनी किस्मत को बदलने की उम्मीद में झील पर पहुंचा। अमर ने झील में स्नान किया और अपनी समस्याएं बताईं। जैसे ही वह पानी में डूबा, झील की सतह पर एक रहस्यमय चमक उभरी। झील में से एक परी उभरी और अमर से कहा, तुम्हारी इच्छाएं पूरी होंगी, लेकिन तुम्हें एक शर्त माननी होगी। अमर ने उत्सुकता से पूछा, क्या शर्त है? परी ने कहा, तुम्हें किसी भी चीज का लालच नहीं करना होगा और दूसरों की मदद करनी होगी। अमर ने खुशी खुशी सहमति दी और झील से बाहर आया। उसने अपनी सारी शक्तियों का उपयोग गांव वालों की मदद करने में किया। धीरे धीरे उसकी समस्याएं दूर हो गईं और वह खुशहाल हो गया। झील की चमत्कारी शक्ति का असर न केवल अमर पर बल्कि पूरे गांव पर पड़ा। गांव वाले हमेशा एक दूसरे की मदद करने लगे और सबकी जिंदगी खुशहाल हो गई। इस तरह चमत्कारी झील ने एक छोटे से लड़के की किस्मत बदल दी और गांव को भी एक नई दिशा दी। एक बार की बात है, एक छोटा सा खरगोश जिसका नाम था बिन्नी जंगल में खुशी खुशी कूदता हुआ घूम रहा था। वह हमेशा तेज दौड़ता और कहता, मैं सबसे तेज हूं, कोई मुझे हरा नहीं सकता। जंगल में एक कछुआ जिसका नाम था टोनी रहता था, जो बहुत धीमा चलता था। बिन्नी ने टोनी को देखकर हंसते हुए कहा, तुम इतने धीमे चलते हो, तुम्हें तो जीतने का सपना भी नहीं देखना चाहिए। टोनी मुस्कुराया और बोला, अगर तुम चाहो तो हम दौड़ लगा सकते हैं, देखते हैं कौन जीतता है। बिन्नी ने सोचा, अरे ये तो बड़ा मजेदार होगा, मैं तो आराम से जीत जाऊंगा। तो उन्होंने दौड़ की शुरुआत की। जैसे ही दौड़ शुरू हुई, बिन्नी तेजी से दौड़ने लगा और कुछ ही समय में बहुत आगे निकल गया। वह सोचने लगा, टोनी तो बहुत पीछे है, क्यों ना थोड़ा आराम कर लूं। वह एक पेड़ के नीचे आराम से सो गया। उधर टोनी धीरे धीरे बिना रुके अपनी चाल में आगे बढ़ता रहा। वह जानता था कि वह तेज नहीं है, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह चलता गया और चलता गया। जब बिन्नी जागा तो उसने देखा कि टोनी फिनिश लाइन के बहुत पास पहुंच चुका है। बिन्नी ने जल्दी से दौड़ लगाई, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। टोनी ने फिनिश लाइन को पार कर लिया और बिन्नी को देखे बिना ही जीत का आनंद लिया। बिन्नी ने देखा कि टोनी ने उसे हरा दिया और उसकी आंखों में हार की निराशा थी। बिन्नी ने टोनी के पास जाकर कहा, मुझे लगा कि मैं जीत ही जाऊंगा, लेकिन तुमने ऐसा कर दिखाया जो मैंने सोचा भी नहीं था। मुझे शर्म आ रही है कि मैंने तुम्हारी धीमी चाल का मजाक उड़ाया। टोनी मुस्कुराते हुए बोला, हर किसी की अपनी गति और शैली होती है। मैं धीमा हो सकता हूँ, लेकिन मैं लगातार चलता रहा। तुम्हारी तेजी अच्छी है, लेकिन धैर्य और निरंतरता भी उतनी ही महत्वपूर्ण होती है। बिन्नी ने टोनी की बातों को समझा। बिन्नी ने टोनी की बातों को समझा और कहा, तुमने मुझे एक महत्वपूर्ण सबक सिखाया है। भेड़िया और भेड़वांश कहानी। एक बार की बात है, एक घने जंगल में एक चालाक भेड़िया रहता था। वह अक्सर भेड़ों को डराता और परेशान करता था। एक दिन भेड़िया ने सोचा कि क्यों ना भेड़ों से दोस्ती कर ली जाए और फिर उन्हें आसानी से शिकार किया जाए। भेड़िया ने एक प्यारी सी मुस्कान के साथ भेड़ों के पास जाकर कहा, नमस्ते भेड़ों, मैं आपको एक अच्छा सुझाव देना चाहता हूँ। अगर आप मेरी बात माने तो मैं आपको एक सुरक्षित जगह दिखा सकता हूँ। भेड़ें थोड़ी चौंकीं, लेकिन का व्यवहार देखकर उन्होंने सोचा, शायद वह सच में हमारी मदद करना चाहता है। उन्होंने भेड़िया की बात मान ली और उसके साथ चलने लगीं। भेड़िया ने उन्हें एक सुंदर जगह पर ले जाकर कहा, यहाँ आपको बहुत अच्छा खाना मिलेगा और आप पूरी तरह से सुरक्षित रहेंगी। भेड़ें खुश हो गईं और भेड़िया को धन्यवाद कहा। लेकिन अचानक एक भेड़ ने भेड़िया की आंखों में चमक देखी और समझ गई कि कुछ गड़बड़ है। उसने तुरंत बाकी भेड़ों को चेतावनी दी। सभी भेड़ें समझ गईं कि भेड़िया उन्हें धोखा दे रहा था। भेड़ें एक साथ आकर भेड़िया से बोलीं, हमारी मदद की बजाय तुम हमें धोखा देना चाहते हो। हम अब और तुम्हारी बातों में नहीं आएंगे। भेड़िया को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने सोचा कि अब उसे अपनी आदतें बदलनी चाहिए।
भेड़िया ने माफी मांगी और भेड़ों ने उसे माफ कर दिया। सीख। सच्ची दोस्ती भरोसे और ईमानदारी से होती है, चालाकी से नहीं। धन्यवाद। एक छोटे से गांव में एक गरीब किसान रामू रहता था। वह मेहनती और ईमानदार था, लेकिन उसकी फसलें हमेशा खराब होती थीं। एक दिन गांव में एक प्रसिद्ध तंत्र मंत्र ज्ञाता आया। रामू ने सोचा, शायद मेरे भाग्य को बदलने का यही समय है। उसने तंत्र मंत्र ज्ञाता से मदद मांगी। ज्ञाता ने कहा, मेरे पास एक विशेष पत्थर है। यह पत्थर तुम्हारी किस्मत बदल सकता है, लेकिन ध्यान रहे, तुम्हें इसे सही समय पर ही उपयोग करना होगा। रामू ने वह पत्थर ले लिया और अपने घर वापस आ गया। अगली सुबह जब रामू खेत में काम कर रहा था, अचानक मौसम बदल गया। काले बादल घेरने लगे और तेज हवा चलने लगी। रामू ने पत्थर की बात याद की और सोचा, क्या इस तूफान का कुछ लेना देना है? तूफान के बीच एक रहस्यमय आवाज आई, यदि तुम पत्थर को सही समय पर इस्तेमाल करोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। रामू ने पत्थर को देखा, लेकिन वह समझ नहीं पाया कि इसे कैसे इस्तेमाल करे। तूफान के चलते गांव के लोग अपने अपने घरों में छुप गए थे। रामू भी अपने घर में था, लेकिन अचानक एक तेज आवाज सुनाई दी। जब वह बाहर आया तो देखा कि उसका खेत पूरी तरह से बर्बाद हो चुका था, लेकिन पत्थर के नीचे एक चमत्कारी बीज चमक रहा था। रामू ने उस बीज को लगाया और रोज उसकी देखभाल की। कुछ ही महीनों में उसकी फसल शानदार हो गई। गांव वाले भी हैरान रह गए। उन्होंने रामू से पूछा कि उसने यह कैसे किया। रामू ने बताया कि सही समय पर सब्र रखना और प्रतीक्षा करना ही सफलता की कुंजी थी। नैतिक शिक्षा। इसी प्रकार धैर्य के साथ किए गए कार्य का परिणाम हमेशा अच्छा होता है। सच्ची सफलता समय, धैर्य और सही निर्णय पर निर्भर करती है। हमें जीवन में धैर्य बनाए रखना चाहिए। कभी कभी हमें प्रतीक्षा करनी पड़ती है और सही समय पर सही कदम उठाना होता है, क्योंकि अच्छी कामों का फल सही समय आने पर ही मिलता है। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक प्यारा सा तोता रहता था। उसका रंग हरा था और उसकी आवाज बहुत मीठी थी। गांव वाले उसे बहुत पसंद करते थे और अक्सर उसे दाना डालने जाते थे। एक दिन तोता ने देखा कि उसकी माँ एक जादुई रंग के तोते के बारे में कह रही थी, जो सुनहरे रंग का था और बहुत ही सुंदर था। उसने ठान लिया कि उसे वह सुनहरा तोता देखना है। तोते ने उड़कर एक दूर के जंगल में जाने का निश्चय किया। कई दिन की यात्रा के बाद उसने एक चमकदार सुनहरे तोते को एक खूबसूरत पेड़ पर बैठा पाया। सुनहरा तोता उसे देखकर मुस्कुराया और कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तोते ने बताया कि वह उसे देखने और उसके जैसे सुनहरा बनने की इच्छा रखता है। सुनहरा तोता हंसते हुए बोला, मेरे सुनहरे रंग से ज्यादा महत्वपूर्ण है तुम्हारा दिल। तुम जैसे हो वैसे ही अच्छे हो। सुनहरा तोता ने उसे एक जादुई पंख दिया और कहा, यह पंख तुम्हें सच्ची सुंदरता और खुशी देगा, लेकिन याद रखो, असली सुंदरता अंदर से आती है। तोता अपने गांव वापस आया और उसने सभी को अपनी यात्रा की कहानी सुनाई। वह खुश था और लोगों के साथ अपनी खुशी बांटी। अब वह और भी प्यारा लगने लगा, न केवल अपनी हरी रंगत के कारण, बल्कि अपने दिल की सच्ची सुंदरता के कारण। सीख। बाहरी सुंदरता से ज्यादा महत्वपूर्ण है हमारे दिल की सुंदरता और अच्छाई। मोरल। सच्ची सुंदरता हमेशा हमारे दिल से होती है, न कि बाहर से। धन्यवाद। सिंह और चूहे की कहानी। एक दिन एक शेर गहरी नींद में सो रहा था। अचानक एक चूहा उसके शरीर पर दौड़ने लगा। शेर की नींद टूट गई और उसने चूहे को पकड़ लिया। शेर ने गुस्से से कहा, तुम्हारी यह मजाक मेरी नींद में खलल डाल रही है। मैं तुम्हें दंडित करूंगा। चूहा डर के मारे कांपते हुए बोला, कृपया मुझे मत मारो। मैं बहुत छोटा हूं, लेकिन एक दिन मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। शेर ने हंसते हुए चूहे को छोड़ दिया और कहा, तुम्हारी मदद? हाँ हाँ, यह असंभव है, लेकिन चलो, अब तुम्हें छोड़ देता हूं। कुछ दिन बाद शेर एक जाल में फंस गया। उसने बार बार शेर की मदद करने की कोशिश की, लेकिन उसकी मदद नहीं हो पा रही थी। तभी चूहा वहां आया। उसने अपनी तेज दांतों से जाल को कुतरना शुरू किया और थोड़ी ही देर में शेर को आजाद कर दिया। शेर ने चूहे को धन्यवाद कहा और कहा,
मुझे विश्वास नहीं था कि तुम मेरी मदद कर सकते हो, लेकिन तुमने यह साबित कर दिया कि हर कोई, चाहे वह कितना भी छोटा क्यों ना हो, मददगार हो सकता है। चूहे ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, मैंने तुम्हें दिखाया कि सच्ची दोस्ती और मदद का कोई आकार नहीं होता। हम सब एक दूसरे के लिए महत्वपूर्ण हैं। सीख, कभी भी किसी को उसकी छोटी या बड़ी भूमिका की वजह से कम मत समझो, क्योंकि हर किसी में अपनी खासियत होती है। प्राचीन काल की बात है। एक हरे भरे जंगल में पेड़ों के बीच एक प्यारा सा कौवा रहता था। उसका नाम करुण था। करुण हर दिन अपनी चहचहाहट और चंचलता से सबका दिल जीत लेता था। उसकी काले रंग की पंख, नीली आंखें और चुस्त चोंच सभी को आकर्षित करती थीं। लेकिन एक दिन जब सूरज की तपन बढ़ रही थी और आसमान में कोई बादल नहीं था, करुण को एक बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। पानी की खोज। करुण दिन भर उड़ते उड़ते थक चुका था और अब वह बहुत प्यासा महसूस करने लगा। उसने सोचा, मुझे जल्दी से पानी मिलना चाहिए, नहीं तो मैं बहुत बीमार हो सकता हूं। उसने अपनी चोंच से जमीन पर पानी खोजने की कोशिश की, लेकिन कहीं भी पानी का निशान नहीं मिला। वह आसपास के तालाबों और नदियों की ओर उड़ने लगा, लेकिन सभी सूखे हुए थे। गर्मी के कारण सभी जल स्रोत सूख चुके थे। करुण बहुत थका हुआ और निराश हो गया। वह सोचने लगा, अब क्या करूं? कहां से पानी मिल सकता है? घड़े का मिलना। जब करुण अपने पंखों को झाड़ते हुए और अपनी प्यासी चोंच को सहेजते हुए एक उबड़ खाबड़ जगह पर पहुंचा, तो उसकी नजर एक ऊंचे घड़े पर पड़ी। घड़ा पुराना और घिसा पिटा था, लेकिन उसके अंदर थोड़ी सी पानी की चमक दिखाई दे रही थी। करुण ने खुशी से चोंच से घड़े की ओर झांकते हुए देखा कि उसमें बहुत कम पानी था। वह घड़े के पास गया और देखा कि घड़े का मुंह बहुत ऊंचा था, जिससे वह पानी तक आसानी से नहीं पहुंच पा रहा था। उसने अपनी चोंच से पानी निकालने की बहुत कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हुआ। करुण निराश हो गया और सोचने लगा कि अब वह क्या करे। समाधान का विचार करुण ने अपने छोटे से दिमाग का इस्तेमाल करना शुरू किया। उसने सोचा, अगर मैं कुछ पत्थर घड़े में डाल दूं, तो पानी का स्तर ऊपर आ सकता है। उसे यह विचार बहुत अच्छा लगा और उसने आसपास देखना। उसने कई छोटे छोटे पत्थर ढूंढे और एक एक करके घड़े में डालने लगा। जैसे जैसे पत्थर घड़े में डाले जाते गए, पानी धीरे धीरे ऊपर आने लगा। करुण ने देखा कि पानी का स्तर बढ़ रहा है और उसकी उम्मीदें और भी बढ़ गईं। पानी का मिलना। अंततः जब पानी का स्तर इतना बढ़ गया कि करुण आसानी से अपनी चोंच डाल सकता था, वह बहुत खुश हो गया। उसने अपनी प्यारी चोंच से पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई। उसके चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान थी और उसने सोचा, मेहनत और धैर्य से सभी समस्याओं का समाधान निकाला जा सकता है। कहानी की सीख। करुण ने समझा कि केवल अपनी समस्या को समझना ही काफी नहीं है, बल्कि उसके समाधान के लिए एक सही योजना बनाना भी जरूरी है। उसने अपनी मेहनत और सोच समझ से अपनी प्यास बुझाई और एक महत्वपूर्ण सबक सीखा कि संकट के समय धैर्य और होशियारी सबसे बड़ा साधन होते हैं। जब करुण पानी पीकर ताजगी महसूस करता है, तो वह अपने घर की ओर उड़ता है, खुश और संतुष्ट। उसकी यह कहानी आज भी हमें सिखाती है कि मुश्किल समय में हमें अपने दिमाग का उपयोग करना चाहिए और धैर्य रखना चाहिए। समाप्ति। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कठिन परिस्थितियों में हमें निराश नहीं होना चाहिए, बल्कि ठान लेना चाहिए कि हम अपनी समस्याओं का समाधान खोज लेंगे। चाहे कितनी भी कठिनाई हो, सही सोच और योजना से हम किसी भी समस्या को हल कर सकते हैं। धन हरे भरे जंगल में एक मेहनती चींटी और एक आलसी टिड्डा रहते थे। गर्मियों के दिन थे। दिन भर चींटी अपनी काम में जुटी रहती, अनाज और खाना इकट्ठा करती। उसकी मेहनत देखकर टिड्डा अक्सर हंसता था। एक दिन टिड्डा ने देखा कि चींटी बेतहाशा काम कर रही है। वह उसके पास गया और बोला, चींटी भाभी, तुम हमेशा काम में क्यों लगी रहती हो? देखो, आज मौसम कितना सुहावना है। चलो, गाते हैं और नाचते हैं। चींटी ने उसे समझाने की कोशिश की। टिड्डा, सर्दी आने वाली है, हमें अपने लिए खाना इकट्ठा करना चाहिए। लेकिन टिड्डा ने उसकी बात नहीं मानी और मौज में रह गया। जैसे जैसे गर्मियां बीतने लगीं, चींटी ने अपने लिए बहुत सारा खाना इकट्ठा कर लिया। वह अपने घर में आराम से बैठकर सर्दी का इंतजार करने लगी।
दूसरी ओर टिड्डा मस्ती में अपने गीत गाता रहा, बिना किसी चिंता के। फिर अचानक सर्दी का मौसम आ गया। ठंड ने जंगल को अपनी चादर में लपेट लिया। टिड्डा अब ठंड से कांप रहा था और खाने की तलाश में इधर उधर दौड़ रहा था। कुछ दिनों बाद भूख और ठंड से परेशान होकर टिड्डा चींटी के पास गया। उसने दरवाजा खटखटाया और कहा, चींटी भाभी, मुझे बहुत भूख लगी है। क्या आप मुझे थोड़ा खाना दे सकती हैं? चींटी ने उसे दरवाजा खोला और कहा, मैंने तुम्हें पहले ही चेताया था, लेकिन तुम मेरी बातों पर ध्यान नहीं देते। मैं तुम्हें खाना दे सकती हूँ, लेकिन तुम्हें यह समझना होगा कि मेहनत जरूरी है। टिड्डा शर्मिंदा होकर बोला, मुझे माफ कर दो, मैंने गलती की। मैं अब समझ गया हूं कि आलस्य का क्या परिणाम होता है। चींटी ने टिड्डे को थोड़ा खाना दिया और कहा, सीख लो, सर्दी के मौसम में आराम से बैठने से कुछ नहीं होगा। मेहनत करना जरूरी है। टिड्डा ने आश्वासन दिया कि वह अगली बार मेहनत करेगा और अपने काम में लापरवाह नहीं होगा। दाई नैतिक। मेहनत का फल मीठा होता है। जो मेहनत करते हैं वही सफलता प्राप्त करते हैं। इस प्रकार टिड्डा ने अपनी गलती से सबक लिया और अगले साल से मेहनत करने का प्रण लिया।